फ्रेंड्स, इस वीडियो में एक ड्रिल मशीन की मदद से आप लोग प्लाई और वुड को कैसे काट सकते हैं ये बताया गया है। वीडियो को ध्यान से देखें और वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर करें और हमारे इस चैनल की घंटी को दबा दें और इस वीडियो को हमारे कारपेंटर भाई लोगों को शेयर ज़रूर करें ताकि उन लोगों की थोड़ी मदद हो सके। लो, बन के तैयार हो गया। देखते हैं कैसे कटता है ये प्लाई। बहुत ही अच्छी तरीके से काट रहा है। चलो, हमारा ये काम सफल हुआ। गुड बाय।